सो हेलो गाइस, अपना अब नई अनबॉक्सिंग भी आ गई है। बहुत टाइम के बाद अपन ने माउस की अनबॉक्सिंग कर ली, अपन ने लैपटॉप की भी अनबॉक्सिंग करी। तो चलो अब अपन एक नए कीबोर्ड की भी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो चलिए इसको अपन खोलते हैं। फर्स्ट लुक है ये पीछे से और ये आगे से। नियॉन मैकेनिकल ब्लू स्विच गेमिंग कीबोर्ड है। ये इसके कुछ हाइलाइट्स मेंशन है यहाँ पर, ये मैं आपको आगे बता दूंगा। कॉस्मिक बाइट कंपनी, रेनबो एलईडी, ऑल कीज एंटी गोस्टिंग। एंटी गोस्टिंग का मतलब ये होता है कि आप मतलब जो डिफरेंट स्विचेस अगर आप एक साथ 3-4 कीज़ अगर आप प्रेस कर रहे हो तो आपका मतलब जो कीबोर्ड है वो बंद नहीं होगा, आपके सारे कीज़ एक साथ वर्क कर सकते हैं। ऑल की एंटी गोस्टिंग है इसमें, या मतलब सारे कीज़ एक साथ आओगे तो सारे एक साथ वर्क करेंगे। और ये कुछ डिटेल्स यहाँ पे मेंशन है, मैं आपको बता दूंगा। पीछे भी ये फीचर्स वगैरह मेंशन है, ये सब डायमेंशन, ये सब चीज़ें। वैसे इसका वेट है तो आपको वेट से इतना कोई मतलब नहीं है, ठीक है। चलिए अब आपको इसको अनबॉक्स करना है। देखो भाई, स्टार्टिंग में खुलने से आपको ऐसा मिलेगा। सबसे पहले एक ये की निकालने के लिए एक चाबी टाइप मिलेगी कुछ, इसका की निकाल सकते हो कोई से भी। उसके बाद एक यूज़र मैनुअल मिलेगा जो अपन कुछ खास से पढ़ेंगे नहीं, जैसे यूज़ करना हो कर ही लेंगे, डायरेक्ट प्लग एंड प्ले इसमें काम है। फिर इसके बाद इसकी जो केबल है, वो केबल की क्वालिटी आप देख सकते हो कि केबल बहुत मोटी केबल है, बहुत अच्छी केबल है। ब्रेडेड केबल नहीं है पर हाँ मतलब बहुत अच्छी क्वालिटी की केबल है ये। आप इसको मतलब ऐसा चपटी वपटी केबल नहीं है, मतलब थोड़ी मोटी केबल है, ठीक है। अब ये अपन कीबोर्ड निकाल के अपन आपको बताता हूँ कीबोर्ड कैसा है ये, ठीक है। कीबोर्ड अपन इसे एक ही हाथ से निकाल लेते हैं। ये बॉक्स में जरूरत नहीं, अपन ने बॉक्स फेंक दिया। अपन मेन को अपन को कीबोर्ड चाहिए तो ये कीबोर्ड अपन ने उठाया, अपन इसके ये जो आते हैं स्पंज वो अपन ने निकाले। तो ये कीबोर्ड अपन ने एक हाथ से निकाल दिया। देखो कीबोर्ड का फर्स्ट लुक आपको दिखा रहा हूँ मैंने भी अभी सीधे डायरेक्ट खोला है। मैंने मतलब आगे से पहले मैंने इसको वीडियो चालू करी, फिर मैंने इसको अनबॉक्स करा, पहले अनबॉक्सिंग करा, ठीक है। आप देख सकते हैं कीबोर्ड का ये फर्स्ट लुक है, ठीक है। मैं आपको इसका साइड लुक बताता हूँ। देखो ये कीबोर्ड कितनी एलिवेटेड कीबोर्ड है, मतलब स्पेस देख रहे हो आप कितना स्पेस है कीज़ के बीच में, ठीक है। अब आपको इसका ऐसे कीज़ दिखाऊँ तो इस टाइप के आपको ब्लू कलर मतलब पर्पल कलर का आपको फिनिश मिलता है इसमें। इसका कॉस्मिक बाइट की ब्रांडिंग है। तो अगर आपको पीछे से दिखाऊँ, ये देखिए पीछे से पूरा प्लेन आपको ये एलिवेशन पॉइंट्स मिल जाएंगे। यहाँ पे एलिवेट कर लो आप इसको, ये रबर गिफ्ट्स मिल जाएगी और यहाँ पे ये इसकी ब्रांडिंग मिल जाएगी आपको, ठीक है। अब अपन इसको कनेक्ट करते हैं, तो आपको कनेक्ट करके बताता हूँ कि कनेक्ट करके कैसा दिखेगा, ठीक है। मेरा थोड़ा सा सेटअप है, ये थोड़ा मैसी है अभी, मैं इसको बाद में बहुत अच्छे से करूँगा सेटअप को। प्लस सिंपल है, कंप्यूटर टेबल ही मेरी। तो मेरा माउस की जो अनबॉक्सिंग आपको मैं आई बटन में दे दूँगा कि इसकी अनबॉक्सिंग में क्या करा था। ये अपने लैपटॉप है, इसकी भी मैं अपनी अनबॉक्सिंग दिखा दूँगा, ये सब प्रीडेटर की। और अगर इसको मैं चालू करता हूँ तो आप बस देखना कि कैसा दिखता है ये। इसको मतलब मैंने लगाया, बस आप ये देखिए आप कि चालू कैसे होता है ये पूरा। ये आप लाइट्स देख रहे हो, ये सब फुली, अब देखो कितना प्यारा दिख रहा है ये पूरा इसका मैकेनिज़्म है। और आप इसमें चेंजेस कर सकते हो। मैं आपको चेंजेस बता देता हूँ कि इसमें चेंजेस कैसे कैसे चीज़ें कर सकते हो। जैसे फंक्शन की है, फंक्शन की से आप यूज़ कर करके आप बहुत सारे इसमें मोड्स है अलग अलग चीज़ों के। तो आपको मोड्स बताता हूँ कि आप कैसे इसको यूज़ कर सकते हो, ठीक है। मैं आपको इसमें इसकी चीज़ें बताने से पहले मैं आपको बताता हूँ कि जो स्टार्टिंग से ऊपर का बना हुआ है ये पूरा एल्यूमिनियम का बना हुआ है, और जो पीछे का है ये पूरा प्लास्टिक का। ये जो पीछे आप ये देख रहे हो ये पूरा प्लास्टिक है, बट बहुत अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक बना हुआ है। जो वायर है मैंने आपको बताई थी कि ये ब्लेडेड वायर नहीं है, बट भाई बहुत अच्छी क्वालिटी की वायर है। और जो इसका USB कनेक्टर है उस पर गोल्ड प्लेटेड लगा हुआ है, मतलब आपका है ना ऐसा रस्ट वस्ट भी दिखाएगा ही नहीं है। और आप लाइट से चलो ठीक है देख रहे हो, मैं आपको की साउंड बताता हूँ एक बार। आपका की साउंड इतना प्यारा है ना इसका कि आप मतलब बहुत इतना प्यारा लगता है इसका की साउंड, मज़ा आता है सुन के। सो गाइस चलो मैं आपको बताता हूँ कि आप इसमें कितने टाइप के चीज़ें सकते हो। पहले तो ये अभी पूरा स्टडी मोड पर है, तो ये आपको स्टडी मोड पे देखो आपके सारे जैसे इसमें कीज़ है ना 5 1 2 3, देखो 1 2 3 4 5 6, ये 6 लेयर्स है। तो 6 लेयर्स में कलर फिक्स है कि ऊपर वाली में ब्लू, सेकंड में रेड, थर्ड में आपको ऑरेंज, फोर्थ में ग्रीन, फिफ्थ में पिंकिश पर्पलिश पिंकिश और लास्ट में वाइट। ये फिक्स कलर्स है, इसमें आप कलर चेंजिंग नहीं कर सकते।
ये कलर जो आप एक कलर आपको चेंज करना है तो फिर वो हायर एंड में आता है इसमें, तो आप एक में चेंज नहीं कर सकते, ये फिक्स कलर्स आएंगे इसमें। तो आप इसमें अलग अलग मोड चेंज कर सकते हो। जैसे अभी पूरा स्टडी मोड पर है, फिर आप ये फंक्शन की प्लस INS दबाओगे तो आपका देखना ये इफेक्ट कैसा आएगा। जैसे मैंने ये प्रेस दबाया तो ये कलर दबाई, देखो ये कलर दबा, ये आपको यहाँ पे ऑरेंज है तो ऑरेंज दबाइए, ये आपका इसे आप जब की प्रेस करोगे ना तब आपका वो कलर चेंज होता है। देखो यहाँ पे वाइट, समझ गए ना। अब अपन अगर नेक्स्ट वाले पे जाए तो अपन ने वापस से फंक्शन प्लस INS दबाया तो ये अपना सिंपली क्या बोलते हैं फ्लेम टाइप में आ जाएगा कि ये देखो बंद, फिर ये पूरा इधर से इधर चालू, ठीक है। एक ये मोड आ जाएगा। फिर नेक्स्ट मोड में आपको बताऊं तो एक नेक्स्ट मोड ये स्क्रम्बल करके आ जाएगा कि मतलब आपका फुल बंद चालू एक वेव्स टाइप में आ रहा है ना। वेव इसमें एक दूसरा भी है पर ये इनटू मतलब आउट टू इन वेव्स है कि बाहर से अंदर की तरफ वेव्स आ रही है ना। अपन इसको चेंज करते हैं तो ये स्क्रैम्बल आ जाएगा कि आप कोई से भी कि आपकी कभी भी टाइम पे जल रही है बंद हो रही है, ठीक है ना। एक ये फिर इसके अपन नेक्स्ट पे आते हैं तो ये स्नेक वाला आ जाएगा कि स्नेक में आपके देखो ये स्नेक कैसे आ रही है, लेफ़्ट टू राइट जा रही है। और अगर इसको अपन को चेंज करना है तो वापस ये दबाओ तो ये राइट टू लेफ्ट जाएगी, ये देखो ये ऐसा जाएगी। फिर एंड में आके ये अपना सिंपली ऑन हो जाएगा, पूरा का पूरा कीबोर्ड ब्राइट हुआ। फिर इसके बाद ये वापस से ये चालू हो जाएगा, ठीक है। फिर अपन नेक्स्ट पे आते हैं तो ये देखो ये अपन आपने बहुत वीडियोस में देखा होगा ये वाला कि आप कोई भी की प्रेस कर रहे हो तो आपका एक फुल वेव्स दे रहा है ये की प्रेस पे। जैसे आपने एंटर दबाया तो एंटर से आपका फुल वेव दिया, ये दबाया आपने फुल वेव दिया, ये दबाया फुल, ये स्पेस दबाया फुल, ये दबाया फुल, तो आपको ये सब वेव मिलेगा पूरा, ठीक है। फिर ये नेक्स्ट पे आते हैं अपन तो नेक्स्ट पे ये आपका ये वेव आपको ऐसा दिखेगा, देखो आप है ना इसमें स्पीड कंट्रोल भी कर सकते हो। मैं आपको बताता हूँ, आपने फंक्शन की दबा के ये दबाया तो देखो ये स्पीड बढ़ी, ये देखो स्पीड बढ़ी। अब मैं कम करता हूँ, अगर ये कम स्पीड हो गई एकदम, और इसकी ब्राइटनेस लो करनी है तो आप ये ब्राइटनेस इससे लो कर सकते हो डाउन एरो से, और अप एरो से आप इसकी मैक्सिमम ब्राइटनेस हो गई है। और आप ये स्पीड देख सकते हो, स्पीड भी कितनी अच्छी हो गई है ना। इसमें अपन नेक्स्ट पे आते हैं तो नेक्स्ट पे अगर अपन वापस देखें तो ये अपना वेव ये सिंपली अपना फ्लो हो जाएगा, ये देखो ठीक है ना कैसे ये फ्लो हो रहा है। फिर अपन नेक्स्ट पे आते हैं तो ये फुल अपना वापस से स्टेडी। तो ये आपको मैंने मोड्स बहुत सारे मैंने बता दिए कि इसमें ये मोड्स हैं, आप इसमें आराम से अपनी चीज़ें देख के कलर बहुत, ये स्टेडी मोड सबसे अच्छा रहता है वैसे तो। और एक और मैं आपको मोड बताता हूँ जो मेरे को पर्सनली पसंद है, ये वाला नहीं, ये नहीं, ये वाला, ये मेरे को बहुत अच्छा लगता है। ये आपने बहुत वीडियोस में देखा होगा ये वाला मोड, तो ये मोड भी बहुत अच्छा है, ठीक है। तो गाइस ये है आपका नया कीबोर्ड कॉस्मिक बाइट की तरफ से आता हुआ। पर हाँ, ये कोई स्पॉन्सर्ड नहीं है, ये मैंने खुद से ख़रीदा, खुद के लिए ख़रीदा था। मैं सोचा वीडियो भी बना के एक अपलोड कर देता हूँ, ठीक। बहुत अच्छी क्वालिटी है, बहुत अच्छी क्वालिटी की केबल है, इसमें आपको कोई परेशानी आएगी। आपको नम लॉक वाला मिलेगा कि आप इसमें नम पैड भी आपको मिलेगा, एक्सटेंडेड कीबोर्ड। और इसका वेट मतलब भाई बहुत अच्छा कीबोर्ड है, बहुत मतलब प्रीमियम लुक देता है ये एक चीज़ को। ये आप इसको अगर यहाँ से देखें तो ये देखिए, ये देखिए, मैं आपको रात के शॉट्स भी मैं आपको बता दूंगा कि आपकी डिम लाइट में अगर आप इसको यूज़ करोगे तो आपको कितना प्यारा प्रीमियम लुक देगा ये, ठीक है। तो चलिए मैं आपको रात के शॉट्स सो गाइस अगर ओवरऑल अपन बात करें तो ये बहुत अच्छा आपको गेमिंग कीबोर्ड मिल जाएगा। मैकेनिज्म भी इसका अच्छा है, इसमें कोई प्रॉब्लम भी नहीं आएगी आपको इसमें चेंज करने का मिल जाएगा। इसमें एक कॉन मुझे ये लगा कि एक लाइन का ये फिक्स है, आप इसमें कलर चेंज नहीं कर सकते। मतलब जैसे ब्लू फिक्स है, रेड फिक्स है, ये सब आप इसको और कस्टमाइज़ नहीं कर सकते, ये मुझे लगा, पर ठीक है। और इसका ये मैंने मतलब 2200 रुपये का ख़रीदा था अमेज़ॉन से, बट ये ऑफ़र वगैरह में आपको 2000 समथिंग कुछ का मिल जाएगा। तो अगर ये 2000 का अगर आपको मिल रहा है ना तो ये बहुत अच्छा मतलब डील मिलेगा आपको। आप बिल्कुल इसके लिए आ सकते हो, आपको इसमें कोई शिकायत नहीं पड़ने वाली इसकी, क्योंकि केबल क्वालिटी भी अच्छी है, आपको सब चीज़ें बहुत अच्छी क्वालिटी की मिल जाती है, ठीक है। सो गाइस इतना ही था इस वीडियो के लिए। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर वगैरह जो आपको करना कर देना, और मुझे कमेंट में बता देना कि मतलब क्या बोलते हैं
कि मतलब अच्छा करा कि नहीं मैंने, और कुछ सजेशंस हो कि ट्राइपॉड वगैरह यूज़ करा करो, जो भी आपके मन में सजेशन आ रहा हो तो मुझे ज़रूर बताना, तो मैं अगली वीडियोस में ट्राई करूँगा कि मैं उस चीज़ को इम्प्लीमेंट कर पाऊँ। ठीक है, थैंक यू सो मच।